بسم الله الرحمن الرحيم. دار السلام ماسك تونكلي بارك درايف تورنتو كندا. Sunday after first Taraweeh, 26th of November 2000. The Bayan is presented by Hazrat Maulana Mufti Saeed Ahmed Palanpuri Shahib Damad Barakatuhu. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى المتقين صدق الله مولانا العظيم. حضرات بزرگان محترم اور برادران اسلام و معزز بھائیوں، اللہ جل جلالہ و منوالہ کا شکر ہے، ان کا کرم ہے، احسان ہے، فضل ہے کہ انہوں نے ہم سب کو ایک مرتبہ اور جمع کیا اور آج اللہ کے فضل سے ہم مہینہ بھر کے لیے ایک ساتھ اکٹھا ہوئے ہیں. جو اللہ کہنے کی توفیق عطا فرمائے گا وہ کہیں گے بھی، اللہ تعالیٰ اس پر عمل کی بھی جو توفیق عطا فرمائے گا اس پر آپ حضرات عمل بھی کریں گے. یہ سب اللہ کا کرم ہے، احسان ہے کہ انہوں نے ہماری زندگی کے سانس بڑھائے، زندگی دراز کی، لمبی کی، اور یہ مبارک موقع عطا فرمایا کہ ہم مل بیٹھے ہیں دین کے تعلق سے اور دین کی کچھ باتیں کہیں اور کچھ سنیں. زندگی، مومن کی زندگی بڑی پیاری زندگی، بڑی قیمتی زندگی. حدیث شریف میں فرمایا گیا ہے کہ بہترین شخص وہ ہے من طال حیاته وحسن عمله، زندگی لمبی ہو اور نیک کاموں کی توفیق ملے، یہ خوش نصیبی ہے انسان کی. نیک کاموں کی توفیق تو ملی مگر 25 سال میں انتقال ہو گئے، 125 سال کی عمر ملی مگر مسجد کا رخ بھی نہیں کیا اس نے زندگی بھر. چاہے ایمان لایا ہو، مومن ہو، مگر 125 سال کا عمر ملی اور مسجد تو آئے نہیں کبھی، تو نہ یہ ٹھیک ہے اور نہ یہ ٹھیک ہے. بہترین زندگی وہ ہے انسان کی، نیک بختی اور کامیابی یہ ہے کہ انسان مومن کو زندگی لمبی ملے اور اچھے کاموں کی توفیق ملے. تو اللہ تعالی نے ہمارے سانس دراز فرمائے، زندگیوں کو لمبا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان نیک کام پر اکٹھا کیا، یہ ان کا کرم ہے اور احسان ہے. آج کوئی خاص تقریر نہیں کرنی، آج ہمیشہ کے لیے، پورے مہینے کے لیے ایک پروگرام بنانا ہے، بتانا ہے کہ اس طریقے سے کام ہوگا. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ میں نے جو آیت کریمہ پڑھی ہے یہ پہلے پارے کی پہلی آیت، پہلے پارے کی پہلی آیت، اور الحمد و شریف، الحمد و شریف کسی پارے میں نہیں ہے، 30 تیسوں پاروں سے یہ الگ ہے.
और पारे शुरू होते हैं अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब से पारे शुरू होते हैं। ये पारे अल्लाह मियां के यहां से बनकर नाजिल नहीं हुए, ये पारे अल्लाह के यहां से बनकर नाजिल नहीं हुए, ये तो जैसे कुरान में लोगों की सहूलत के लिए रुकू लगाए गए, लोगों की सहूलत के लिए हर पारे को चार हिस्सों में तकसीम किया है, रुबो निस असलोफा, लोगों की सहूलत के लिए। इसी तरीके पर लोगों की सहूलत के लिए कुरान करीम को 30 हिस्सों में टुकड़ों में तकसीम किया है बुजुर्गों ने, लोगों ने, उलमा ने। लफ्ज पारा, पारा ये फारसी लफ्ज है और पारा के माने हैं टुकड़ा, एक चीज के चंद टुकड़े करेंगे तो पारे कहलाते हैं, पारा माने टुकड़ा। तो कुरान करीम के ये 30 टुकड़े किए गए हैं अलहमद शरीफ, ये अलहमद शरीफ पूरे कुरान करीम का इंट्रोडक्शन है। अब अगर किसी पारे में उसे शामिल कर देंगे तो वो उस पारे का इंट्रोडक्शन हो गया और बकिया 29 पारों से उसका कोई ताल्लुक नहीं रहा, इसलिए अलहमद शरीफ को अलग रखा गया है। आगे 30 पारे किए गए हैं और ये अलहमद शरीफ पूरे कुरान करीम का दीबाचा, पूरे कुरान करीम का फॉरवर्ड है, उसका इंट्रोडक्शन है, उसका तारुफ है। तो पहला पारा यहां से शुरू हो रहा है और उसकी ये पहली आयत है जिसमें कुरान करीम ने खुद कुरान करीम का इंट्रोडक्शन किया है, तारुफ करवाया है। ज़ालिकल किताब ला रैब फी, ये किताब इसमें कोई डाउट की बात नहीं है, कोई शक कोई शुबे की बात इसमें नहीं है। किसी को शक को शुबा हो लाओ हमारे सामने। हकीकत यह है कि कोई शक को शुबे की बात नहीं है, लेकिन कभी ऐसा होता है कि भेंगे को एक चीज दो नजर आती, भेंगा जन पता नहीं अंग्रेजी में क्या कहते हैं, आंख में कुसूर होता, उसकी वजह से एक चीज दो नजर आती। उस्ताद ने तालिब इलम से कहा कि वहां पाक में शीशी रखी है दवा के लिए, वो तालिब इलम था भेंगा। अब वो गया तो वहां पाक में दो नजर आ रही, तो उसने सोचा कि कौन सी लाऊं, तो वापस आया और उसने कहा कि हजरत वहां तो पाक में दो बोतलें रखी, कौन सी लाऊं। अरे कहा पागल, दो नहीं एक रखी है, जान लिया। वो गया फिर उसे दो नजर आ रही, फिर वापस आया, उस्ताद को गुस्सा आया, उसने कहा अगर बेवकूफ दो नहीं है, अगर दो हो तो एक तोड़ दे और एक ला। अब वो गया, उसने जो एक तोड़ दी तो दोनों टूट गई। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक। तो ऐसा होता है भेंगे को एक चीज दो नजर आती, वो हकीकत में दो नहीं, उसकी निगाह का कसूर। इसी तरीके से पर बाल बीमारियां ऐसी हैं कि आदमी को मीठी चीज कड़वी मालूम होती, बाल बीमारियां ऐसी हैं कि कड़वी चीज मीठी मालूम होती। नीम के पत्ते चबाओ तो मीठे मालूम होंगे और गुड़ खाओ तो कड़वा मालूम हो, तो चीनी और गुड़ कड़वे थोड़ी, नीम के पत्ते मीठे थोड़ी है, मगर ऐसा महसूस होता है। क्यों? जायका का फसाद, यानी जो चखने की एबिलिटी है, जो अल्लाह ने जुबान में चखने की सलाहियत और एबिलिटी रखी, उसका फसाद और बिगड़। इसी तरह से माइंड भी खराब होता है, कभी उस पर छिलके चढ़ जाते हैं। हम लाल चश्मा पहन ले तो हर चीज लाल नजर आएगी, क्या हकीकत में वो लाल है? नहीं। फिर वो लाल क्यों नजर आती है? चश्मा हमने लाल पहन लिया है, पीला पहन लिया है, हरा पहन लिया है, जैसा रंग है कांच का ऐसे हर चीज नजर आती है, ऐसे दिमाग पर भी छिलके चढ़ जाते हैं। और वो छिलके चढ़ने की वजह से बाज मरतबा बाज लोगों को कुरान में कोई ऐतराज होता है कि ये अल्लाह ने क्या फरमाया है, ये तो सही नहीं, ऐसा होता है। तो अगर किसी को ऐसा होता हो तो हुजूर के जमाने में हुजूर की जिम्मेदारी थी कि ऐसा किसी को शुबा हो तो उसे समझाए और वो इश्काल दूर करे। हुजूर का जमाना चला गया, अब ये जिम्मेदारी हुजूर के वारिसिन की,
किसी को ऐसा शुबा है तो लाओ उलमा के समझ और उलमा समझाएंगे कि आपका समझना गलत है, आप जो एतराज पैदा हो रहा है ये इस वजह से एतराज पैदा हो रहा है और कुरान आयत करीमा का सही मतलब ये। एक सहाबी हैं हजरत अदी इब्न हातिम, वो जो हातिम का मशहूर गुजरा है, अरब का मशहूर सखी हातिम ताई जो गुजरा है वो तो इस्लाम से पहले इंतकाल हो गया, यानी हुजूर को नबूवत मिली उससे पहले उसका इंतकाल हो गया, मगर उस हातिम के का लड़का हजरत अदी ये मुसलमान हुए। तो हजरत अदी इब्न हातिम जो पहले ईसाई थे, मुशरिकिन में नहीं थे, ईसाई थे, ईसाइयत में थे, वो इस्लाम में आए। वो फरमाते हैं कि मैं जब मुसलमान हुआ और मैंने कुरान करीम पढ़ा तो मुझे सूरे तोबा की एक आयत परिष्काल हो। उस आयत करीमा में ये कहा गया है कि यहूद और नसार, क्रिश्चियन और जूद, इन्होंने अपने उलमा को और अपने बुजुर्गों को रब बना लिया है। इत्तखज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम, पहले रहमान अरबाब, इत्तखज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाब मिन दूनिल्लाह, बना लिया है उन्होंने अपने उलमा को और अपने बुजुर्गों को अल्लाह को छोड़कर अल्लाह के अलावा रब बना लिया। कहा जब मैंने ये आयत करीमा पढ़ी तो मुझे इश्काल हुआ, क्योंकि वो ईसाइयत में से तो निकाल कर आए थे तो ईसाइयत को तो पूरा जानते हैं, उनको ही ये इश्काल हुआ कि क्रिश्चियन जो है अपने बुजुर्गों को उलमा को खुदा नहीं मानते, यहूदी अपने उलमा को और अपने बुजुर्गों को खुदा नहीं मानते, रब नहीं मानते। और ये आयत करीमा ये कहती है कि उन्होंने अल्लाह को छोड़कर अपने रहबान को और अपने अहबार को रब बना लिया है। चुनांचे वो हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए और कहा कि या रसूल अल्लाह, मैं कुरान में ये आयत करीमा पढ़ता हूँ जबकि सूरत हाल ये है कि ईसाई और यहूदी अपने उलमा को और अपने बुजुर्गों को खुदा और रब नहीं मानते, फिर ये आयत करीमा का क्या मतलब? हुजूर ने फरमाया है कि ये बताओ, ईसाइयों के यहाँ अगर उनके उलमा, बड़े बड़े उलमा जो आखिरी दर्जे के हैं, लाड पादरी जो उनका होता है या उनके बड़े बुजुर्ग हैं, जब किसी चीज को हलाल होने का ऐलान कर दें तो उनके आम लोग उन बुजुर्गों और उलमा के इस ऐलान का फॉलो करते हैं नहीं, या किसी चीज को नाजायज होने का ऐलान करते हैं तो उसका फॉलो करते हैं नहीं? तो उन्होंने कहा कि अल्लाह ऐसा तो होता है, उन्होंने फरमाया यही रब बनाना है, क्यों किसी चीज को हलाल करना ये अल्लाह का इख्तियार है, नबियों को भी ये इख्तियार नहीं दिया गया। फिर जब नबियों को भी ये इख्तियार नहीं तो इन बुजुर्गों के पास और उलमा के पास कहां से इख्तियार आ गए? इसकी अथॉरिटी उनको देना कि वो जो ऐलान करें तय करके, जो तय करें कि फला चीज हलाल है फला चीज हराम है, इसको मान लेना और इसको कबूल करना, यही उनको खुदाई इख्तियार देना। ये हदीस शरीफ है, मुझे तो इसमें ये समझाना है, ऐसी बहुत हदीस है कि सहाबे किराम को अगर कुरान करीम की किसी आयत के बारे में इश्काल होता तो हुजूर की खिदमत में हाजिर होते और अपना इश्काल पेश करते और हुजूर उन्हें समझाते कि जो आप समझ रहे हैं वो गलत समझ रहे हो और इश्काल गलत समझने की वजह से पैदा हुआ है और मसला हल किया जाता है। हकीकत में कुरान में ला रैबा की, कुरान में शक की कोई बात नहीं है, कुरान करीम में ऐसी कोई जगह नहीं है जहां आप उंगली रखकर कहें कि ये बात सही नहीं मालूम होती, ऐसे कुरान में कोई जगह नहीं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ ले गए, कयामत तक लंबा जमाना है, जमाना अलटता पलटता है, हालात में तब्दीली आती है, इन बदले हुए हालात में और बदले हुए माहौल में
कुछ नई बातें, नए इश्कालात किसी मुसलमान के जहन में आ सकते हैं जो कोई हरज नहीं, सिर्फ सहाबा के जहन में आए थे तो आज किसी मुसलमान के जहन में आए तो कौन सी अजीब बात। और वो इश्काल उनको उलमा के सामने लाने हैं इसलिए कि वो अंबिया के वारिफ हैं, हुजूर अपने जमाने में उसे हल करते थे। आज उनको हल करना और सही आयत करीमा का, कुरान का सही मतलब समझाना ये उलमा की जिम्मेदारी है। तो पहली बात तो ये कही गई, ज़ालिकल किताब ला रैब फी, ये एक ऐसी किताब है जिसमें कहीं उंगली रखने की जगह नहीं है। कोई ये कहे कि ये बात सही नहीं मालूम होती, ऐसी कोई जगह नहीं, उसकी हर बात 52 तोला पाव रखती है, कांटे के तोल पूरी है, खड़ी है, कोई बात उसकी कच्ची और कमजोर नहीं। हुदल लिल मुत्तकीन, वो परहेजगारों के लिए गाइडेंस, रहनुमाई है। कुरान इसलिए आया है कि इंसानों की, और इंसानों में भी खास तौर पर वो इंसान जो मुत्तकी है, परहेजगार है। मुत्तकी किसे कहते हैं? मुत्तकी का फिर आगे दो आयतों में आगे तारुफ करा गया है कि मुत्तकी ये है जिनमें ये हो, ये हो, ये हो, ये हो। हमारे जहन में मुत्तकी का एक मफहूम बैठ गया है, तो जब हम मुत्तकी लफ्ज सुनते हैं तो हमारा जहन उधर जाता है और ये समझते हैं कि जब वो मुत्तकी और परहेजगार है उसे कुरान की क्या जरूरत है, उसके गाइडेंस की नहीं। मुत्तकी किसे कहते हैं वो आगे खुद बयान किया गया है, अल्लज़ीना युमिनूना बिल्-ग़ैब व युक़ीमूना स-सलाह व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैक व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल-आख़िरति हुम युक़ीनून। यहाँ तक मजमून है, मुत्तकी कौन है वो समझाए। कुछ सबको समझाऊंगा तो बात लंबी हो जाएगी, इसलिए आज लंबी करने का इरादा नहीं है। तो वैसे ही आप हजरात थके हुए हैं, ज्यादा लंबी करने का इरादा नहीं, इसे समझाता नहीं हूं। आप यूं समझें कि मुत्तकी है हर मुसलमान, हर सच्चा पक्का मुसलमान, यानी मुनाफिक न हो। सच्चा पक्का जो मुसलमान है वो हर सच्चा पक्का मुसलमान जो है मुत्तकी। कि वो मुत्तकी कैसे हो गया, उसमें तो हो सकता है कुछ बुराइयां भी करता हो, कुछ जरूरी आमाल न करता हो, ठीक है। अगर आज ऐसा है तो सच्चा पक्का मोमिन है और लाइन पर लगा है तो एक न एक दिन वो मुत्तकी बन जाएगा। मगर वो मुत्तकी बनेगा कुरान के गाइडेंस से, कुरान की रहनुमाई से, कुरान को सामने रख करके वो चलेगा तो वो एक दिन मुत्तकी बनेगा। और अगर कुरान से उसने रोशनी नहीं हासिल की तो फिर वो अंधेरियों में भटकता ही रहेगा। तो इस कुरान करीम की पहले पारे की सबसे पहली आयत में कुरान करीम ने खुद कुरान करीम का तारुफ करवाया है, अपनी पहचान करवाई है कि कुरान है क्या। कुरान हर मोमिन के लिए रहनुमा है, कुरान हर मोमिन के लिए हिदायत है, हुदल लिल मुत्तकीन। इस आयत करीमा के ताल्लुक से आप हजरात को मजीद ये बात समझ लेनी चाहिए कि ये जो रमजान और रमजान के रोजे और रमजान की बरकतें और रमजान की अहमियतें, ये सब रमजान की अहमियतें इसी कुरान करीम की वजह से पैदा हुई। आज ही इमाम साहब ने फर्जों में आयत करीमा पढ़ी थी, शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फीहिल कुरान। माह रमजान के रोजे क्यों अल्लाह ने लाजिम किए? रमजान के रोजे 12 महीने हैं, ये 11 महीनों के रोजे क्यों नहीं, और 11 महीने में से किसी महीने के रोजे क्यों नहीं, ये रमजान ही के रोजे फर्ज क्यों किए गए? कुरान ने इसका जवाब दिया है कि रमजान के रोजे इसलिए फर्ज किए गए कि इस रमजान में कुरान करीम उतारा गया। जैसे साल में किसी खास दिन में कोई बड़ा अहम वाकया पेश आता है तो मुल्क के अंदर उस दिन को यादगार का दिन मना लिया जाता है, आजादी का दिन मना लिया जाता है, कौन यादगार का दिन मना लिया जाता है, जिस दिन में कोई वाकया पेश आता है। तो इस मुबारक महीने में नुज़ूल कुरान का वाकया पेश आया है, इसलिए इस रमजान की अहमियत हुई। रमजान
कुरान की वजह से रमजान को अहमियत हासिल हुई और रमजान के रोजे और तरावियां लाजिम की गई ताकि कुरान का हक अदा मोमिन को कुरान करीम हमेशा अपने सीने से लगाए रखना चाहिए, हिस्सी तौर पर नहीं, हिस्सी तौर पर नहीं, तिलावत के तौर पर, उसके रहनुमाई हासिल करने के तौर पर, समझने के तौर पर, और खास तौर पर इस मुबारक महीने में तो मोमिन का कुरान करीम के साथ ताल्लुक बेहद बढ़ जाना चाहिए। अरबों में और हम अजमियों में बहुत सी बातों में फर्क होता है, कौमों के दरमियान में फर्क होते ही है। अरबों में और हम अजमियों में एक फर्क ये है कि वो सुन्नतें नहीं पढ़ेंगे, नफलें नहीं पढ़ेंगे, लेकिन फर्ज आए वक्त और नमाज का हुआ तो सूली के ऊपर भी फर्ज जरूर पड़े, ये उनकी खूबी है। और हम 27 नफलें तो पढ़ लेंगे और मौका आएगा तो फर्ज को भी जाने देंगे, वो फर्ज कभी नहीं जाने देंगे। जहां है रोड पर है, तो दुकान में है, जहां भी है, फर्ज का वक्त है, उन्होंने फट से मुसल्ला डाला और 2 रकात 4 रकात पढ़ रहे, ये उनकी खूबी की बात है। इसी तरीके से मैं अभी हरम शरीफ में होकर आया, मैंने खास तौर पर एक बात देखी, जहां अगर 5 मिनट भी नमाज में दे रहे तो हर अरब फौरन कुरान उठाएगा और तिलावत शुरू करेगा। आप जाइए हरम शरीफ, जो अरब होगा अगर नमाज शुरू होने में 5 मिनट में है खट से कुरान उठाए, और वहां 2-2, 3-3 सफों के बीच में कुरान रखे हुए हैं, रैक रखे हुए हैं, उसमें कुरान रखे हुए हैं, और जहां 2-4-5 मिनट दिए तो फौरन कुरान उठाएगा और तिलावत शुरू करेगा। हमारे अंदर ये कमी है, हमारे यहाँ 15 मिनट भी नमाज में बेबाकी हो तो या तो बैठा बैठा ऊंघता रहेगा, झोंके मारता रहेगा, या 2 आदमी वहां दीवार से लगकर बातें करते रहे, 2 इधर बातें कर रहे हैं, 2 इधर बातें कर रहे हैं, 2 उधर पैसेज में बातें कर रहे हैं, 2 उधर बातें कर रहे हैं, कुरान कोई नहीं पढ़े। बोलो भी ये कमी है या नहीं? ये कमी है हमारे अंदर। क्यों ये कुरान अरबों के लिए सिर्फ आया, हमारे लिए नहीं आया? क्या वही सिर्फ मुसलमान है, मुसलमान नहीं? जब उनको कुरान कहे, ये तो मैं रमजान की बात नहीं कह रहा, रमजान के अलावा पूरे साल की बात कह रहा हूं। हमें क्यों वो कुरान करीम के साथ रब्त और ताल्लुक नहीं है? हम भी मुसलमान हैं, कुरान करीम हमारी हिदायत के लिए भी आया है, बल्कि वो कम मोहताज हैं, हम ज्यादा मोहताज हैं। क्यों हम अरबी जुबान नहीं जानते? हमें डबल मेहनत करनी होगी तब कुरान करीम को कुछ समझेंगे, अल्फाज पढ़ेंगे, उससे सवाब हासिल करेंगे, माना समझने की कोशिश करेंगे। तो मेरे भाइयों, जो कहना यह है कि इस मुबारक महीने में हर शख्स अगर उसको 5 मिनट का वक्त भी है मस्जिद में आने के बाद 5 मिनट का भी वक्त, फौरन कुरान उठाओ, पढ़ो, 1 रुकू पढ़ लिया, ये भी बहुत बड़ी बात है। समझ में आए तो ठीक है, कोशिश करो समझने की, और अगर नहीं सिर्फ अल्फाज पढ़ोगे तो उसका भी वही सवाब है। इसलिए ये हमारे का हमारा जो तरीका आजमियों का है ये गलत है। इतना वहां बड़ी मस्जिद है, शायद इसमें 25 कुरान आपको नहीं मिलेंगे, इस पूरी मस्जिद में आपको 25 कुरान नहीं मिलेंगे, हालांकि 500 आदमी नमाज पढ़ते। और आप मस्जिद हराम में, मस्जिद नबवी में चले जाइए, हर 2 सफों के बीच में कुरान रखे हैं, हर 4 सफों के बीच में कुरान करीम रखे हैं। क्यों? वहां लोग पढ़ते हैं, और यहाँ 25 कुरान नहीं है, और वो है वो भी कोई हाथ नहीं लगाते। इसलिए मेरे भाइयों, इस मुबारक महीने में कोशिश करो जल्द से जल्द मस्जिद में आने की कोशिश करो। ये नहीं कि 8 बजे नमाज होगी तो हम जब 5 मिनट रहेंगे तब आएंगे, नहीं। जितनी अल्लाह मौका दे, फुर्सत दे, जितना ज्यादा से ज्यादा मस्जिद में आओ, आओ आते ही 2 रकात सुन तहियतुल मस्जिद पढ़ो और सुन्नतें वो पढ़ो, और फिर वक्त है 10 मिनट का फौरन कुरान करीम उठाओ और जो अल्लाह को फिर नमाज उसी तिलावत करो। एक पहली सफ में बैठे हुए तिलावत कर रहे हैं, उसके पीछे वाली सफ में, पीछे वाली सफ में जो बैठा है तिलावत करने, वो 2 आदमियों के बीच की तरफ रुख करेगा, कुरान के साथ की पुष्ट नहीं होनी चाहिए। ये मसला बदल के पीछे जो बैठा है तो अगले की पुष्ट की तरफ कुरान नहीं, इस तरह से बैठे कि आगे जो 2 बैठे हैं उनके बीच के मुकाबले बैठकर कुरान पढ़े।
और सब अपनी अपनी जगह पर पढ़ो, देखो कागज देखना, तभी कोई पूछते पर कुरान मत रखो, जरा यूं हट जाओ और दो के जीत के मुकाबले में बैठ करके कुरान करीम पढ़ो। और जो भाई कुरान करीम नहीं पढ़ना चाहते कोई हर्ज नहीं है। उर्दू का मुहावरा है कि सुबह का भूला अगर शाम को घर लौट आए तो दुनिया उसे भूला नहीं कहती। अगर कुरान करीम कोई पढ़ना नहीं जानता, आओ हमारे पास, मैं बनाऊंगा उसके कुरान पढ़ने का निजाम, उसको कुरान सिखाने का मैं निजाम बनाऊंगा। तुम्हें दो घंटे देने, रोजाना दो घंटे दो, इंशाल्लाह रमजान पूरा होते होते तुम कुरान पढ़ने लगो। मगर तुम चाहो आओ तो मैं तुम्हारा एक निजाम बना के दूं, एक टुकड़िया बना के दूं, एक आदमी मुकर्रर करके दूं और महीना भर में मेहनत करके आप कुरान पढ़ने का काबिल हो सकते हैं। अब ये वक्त है, अगर इस वक्त में काबिल हो गए तो कोई हर्ज नहीं है। इसलिए जो भाई कुरान करीम पढ़ना नहीं जानते हैं वो मायूस न हो, वो परेशान न हो, वो आए मेरे पास में, मैं उन्हें निजाम बना के दूंगा और महीने भर में उन्हें कुरान करीम पढ़ता कर दूंगा इंशाअल्लाह। और जिनको जो टूटा फूटा भी पढ़ते हैं, अटक अटक करके भी पढ़ते हैं, वो पढ़ना शुरू करें। हदीस शरीफ में है कि जो कुरान अटक अटक कर पढ़ता है उसे दुगना सवाब मिलता है, जो फरफर पढ़ता है उससे, जो अटक अटक कर पढ़ता है उसे दुगना सवाब मिलता है। इसलिए पहली बात तो ये अर्ज करनी है कि इस माह मुबारक में कुरान करीम से ताल्लुक बढ़ाओ। और कुरान करीम से ताल्लुक कब बढ़ेगा, जबकि हम उसकी तिलावत का एहतमाम करें, जरा वक्त मिले फौरन कुरान उठाए। और अगर कोई भाई इतना बूढ़ा हो गया है कि वो सोचता है कि मुझे मैं नहीं पढ़ सकूंगा और कुरान पढ़ना भी नहीं जानता, नहीं जानता कोई हर्ज नहीं, खोलो और उसे देखो, एक एक सत्र देखते देखते फिर खोलो अगला, देखो 10 मिनट है 10 मिनट की कुरान खोल के देखो, ये देखने का भी सवाब है। जैसे काबा शरीफ को देखते रहने का सवाब है, अगर कोई इस काबिल नहीं रहा कि अब वो बूढ़ा हो गया है, बड़ा हो गया है, अब वो सोचता है कि मेरे बस का पढ़ना नहीं है, नहीं पढ़ता तो कुरान खोल करके देखो। बहरहाल अर्ज ये करनी है कि इस माह मुबारक में कुरान से ताल्लुक बढ़ाओ। और माम रोजाना का प्रोग्राम ये होगा कि तरावीह के बाद में तो कुरान करीम की तफसीर की जाए, जैसा कि हमेशा होता है, और असर की नमाज के बाद में हदीस शरीफ पढ़ी जाएगी। असल हदीस शरीफ की कोई किताब रख करके आप हजरात के मुनासिबत से, जो आप हजरात से फायदा पहुंचे, ऐसी कोई हदीस मुंतखब करके वो पढ़ी जाएगी और समझाई जाएगी। इसी दौरान अगर किसी के सवालात हैं तो उन सवालात के जवाब भी दिए जाएंगे, और वो सवालात आप हजरात लिख करके किसी भी जुबान में लिख करके अपने इमाम साहब को पहुंचा दें और उसको मुनासिबत से उन सवालात के जवाबात भी दिए जाएंगे। बाकी असर के बाद असल हदीस शरीफ पढ़ी जाए। कुरान और हदीस इन्हीं दो पर दीन का मदार है, लिहाजा तरावी के बाद में कुरान करीम की चंद आयत की तो थोड़ी देर के लिए तफसीर होगी और असर के बाद में हदीस शरीफ पढ़ी जाएगी, और उसी दौरान में अगर जरूरी सवाल है तो उस सवाल के जवाब भी दिए जाएंगे। लिहाजा मेरे भाइयों, अपने मशागिल, आप हजरात के बेशक मशागिल हैं, जॉब है, काम है, बहुत सी चीजें हैं, मगर इंसान कोशिश करे वक्त फारिग करने की और निकालने की तो वक्त फारिग कर सकता है। आप हजरात को इस मुबारक महीने में वक्त फारिग करना चाहिए। मैं बहुत दूर दराज से आप हजरात की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, आप हजरात को भी थोड़ी बहुत कुर्बानी देनी चाहिए और वक्त फारिग करना चाहिए और इस मुबारक महीने में मिल बैठना चाहिए। मैं अर्ज करूंगा आप हजरात समाप्त फरमाएं और जो अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए उस पर अमल फरमाएं, और अगर इस फैसले पर अमल नहीं करेंगे सुनी हुई बात किसी न किसी दिन काम आएगी। ये मुख्तसर सी बातें आज अर्ज करनी थी। इंशाअल्लाह यार जिंदा सोहबत बाकी, काम कल से शुरू होगा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ एक बात जरूरी और है, वो ये है कि ये जो हमारा पैसेज है इसमें बच्चे और बड़े इतनी बातें करते हैं, सभी दरवाजा बीच में बिल्कुल ओपन है खुला, तब कांच के उस तरफ खड़े रहकर बात करो तो ऐसा ही जैसे मस्जिद के अंदर बात करो, और इतना शोर होता है कि आज मैं नमाज यहां पढ़ रहा था तो एक रकात में तीन मरतबा भूला, कुरान पढ़ रहा था तो एक रकात में तीन जगह भूला, तो पीछे से शोर इतना आ रहा कि दिमाग काम ही नहीं कर। इसलिए मेरे भाइयों इस पैसेज में बातें नहीं करनी चाहिए, उससे अगला पैसेज है उसमें तुम जानो।
मैं नहीं कहता वहां बातें करो, आगे आप जाने। बाकी ये जो पहला पैसेज है तो मस्जिद ही के हुक्म में, क्योंकि दरवाजा खुला है ना, कि सारा शोर इधर आ रहा है। लिहाजा मस्जिद में हदीस शरीफ में है, हदीस शरीफ में है, इय्याकुम वहैशातिल अस्वाक, बचो तुम मस्जिदों में बाजार जैसा शोर करने से। आप किसी शॉपिंग सेंटर में चले जाओ, इतना शोर नहीं होता जितना यहां हो रहा है। मैं आपके शॉपिंग सेंटरों में भी गया हूं, वहां इतना शोर नहीं होता, होता है थोड़ा बहुत, लेकिन उतना नहीं होता जितना हमारी इस मस्जिद में हो रहा है। लिहाजा मेरे भाइयों, इससे बताओ, ये तो रमजान की बरकत से लोगों का इज्तिमा ज्यादा है, थोड़ा थोड़ा हर एक बोलेगा तो अभी कितना सारा हो जाए। इसलिए रमजान में खास तौर पर, और वो बातें क्यों है, कुरान से भी, कुरान नहीं पढ़ना, नमाज खड़े होने में 10 मिनट बात नहीं तो क्या करे, वो चौपाल में बैठे बैठे बातें कर रहे हैं और खड़े खड़े बातें कर रहे हैं, नहीं, सारा अपने कुरान में लगे और कुरान में मशगूल हो। और रमजान में खास तौर पर पहले ये पैसेज है, इसमें बातें बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, इसलिए कि तो मस्जिद ही के हुक्म में है, बीच में कोई फसला नहीं है, दरवाजा खुला हुआ है, वो सारा शोर इधर आता है और नमाज पढ़ने वालों की नमाज में खलल पड़ता है। मैं उम्मीद करूंगा कि आप हजरात साल में 11 महीने क्या करेंगे वो आप जाने, बाकी कम से कम रमजान में मेरी गुजारिशात पर अमल करेंगे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।